बोया M1 जो एक क्या बोलते हैं इसको, माइक है, ठीक है। एक जो माइक है, इसको आपको अगर इसमें प्रॉब्लम आपको आ रहा है कि चिक चिक साउंड हो रहा है, तो इसका एक ही प्रॉब्लम क्या है कि आपको बैटरी चेंज कर लेना है। और आपका जो ये है ना, इसको जहाँ पे इसको डालते हैं ना, आपको उसको सही तरीके से साफ कर लेना है, बस यही और कुछ नहीं। इसके लिए वो चिक चिक होता है, तो ये चीज़ दोनों चीज़ कर लें आप, उसके बाद आपका चिक चिक जो है वो बंद हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। जो भी भूल हो जाता है दोस्त समझ के माफ़ कर देना। तो चलिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर।